गुरुजी, आपके सत्संग सुनने के बाद हमने मांस मदिरा संपूर्ण रूप से त्याग दिया है। लेकिन महाराज जी, हमें एक संशय है। हमारे घर में एक पहले पालतू कुत्ता था, जैसे हम पहले खाते थे तो वो भी मांसाहार करता था, बट अभी थोड़ा सा बहुत दिक्कत हो रहा है, वो शाकाहार ज्यादा खाता नहीं है। महाराज जी, अभी हमारे लिए क्या आज्ञा है? कोई पैकेट्स में मांसाहार भोजन मिलता है तो उनको खिला। देखो, जब हम आपको त्यागने के लिए कहेंगे तो कुत्ता कोई हिंसक जीवों में नहीं आता है। जैसे सिंह है, उनके लिए अन्य भोजन हो ही नहीं सकता। सिंह मर जाए पर घास थोड़ी चर पाएगा, वो रोटी थोड़ी खाएगा, दूध रोटी नहीं खाएगा, उसका आहार वही है। लेकिन कुत्ता अन्न से परिपक्व और पुष्ट हो जाएगा।